थाईलैंड वाली सीरीज चल रही है अभी। यहाँ से भाई थाईलैंड एग्जिट करेंगे। जो मैं अभी जा रहा हूँ पगड़ी लेने के लिए, जो कि एक नया कलर हमारी एक कलेक्शन में ऐड ऑन हो रहा है। वही टाइम हो गया 8:30 और अपने पहुँच गया भाई सामने बाबाज। तो वही सीन अभी ऐसा है कि गाड़ी अपनी फंस गई है और ये देख लो भाई एक एक्सी भी लगी हुई है, अपनी गाड़ी ये है और पीछे एक और गाड़ी लगी हुई है। तो पाजी के साथ में संडे राइड का प्लान बन रहा है। तो भाई पुराने वाला एसी चला गया हमारा, बाय बाय कर दिया हमने, टाटा भाई। तो भाई यहाँ चल रहा है ब्लॉग इंडियन बैकपैकर भाई का, जो कि थाईलैंड वाली सीरीज़ चल रही है अभी। यहाँ से भाई थाईलैंड एग्जिट करेंगे, जो कि मलेशिया की साइड पे जाएंगे अभी। तो अभी फ़िलहाल साउथ की साइड पे घूम रहे हैं भाई। तो बेस्ट ऑफ लक है मेरी तरफ से भाई को। बाकी यहाँ पे अपनी एडिटिंग भी चल रही है भाई, तो एडिटिंग में काफ़ी टाइम लग गया एक्चुअली। तो इसको भी निपटाते हैं भाई, आज वीडियो अपलोड करनी है, काफ़ी टाइम लग गया था भाई। तो पहले अपलोड करते हैं इसको, मतलब एडिट करते हैं पहले, फिर अपलोड करेंगे। थंबनेल भी निकालना भाई, तो उसमें भी टाइम लगेगा। तो पहले ये काम निपटाते हैं, फिर आपको मिलते हैं। तो भाई लोग सीन अभी ऐसा है कि हमारा एसी जो है वो चला गया था भाई। वो काफ़ी टाइम से पड़ा हुआ था, भैया आ ही नहीं रहे थे लेने के लिए। तो आज उनको थोड़ा सा सख्ती में बोल दिया, तो आज वो एसी ले गए हैं। बाकी सीन अभी ऐसा है कि अपना एडिटिंग पार्ट डन है और मेरे हाथ में सामान है भाई। तो फिलहाल मैंने अपने हाथ में शर्ट ले लिया भाई। तो मैं अभी जा रहा हूँ पगड़ी लेने के लिए, जो कि एक नया कलर हमारी एक कलेक्शन में ऐड ऑन हो रहा है। तो चलते हैं भाई पगड़ी लेने के लिए। और पगड़ी क्यों लेने जा रहा हूँ वो मैं आपको बताता हूँ भाई, क्योंकि आज हमने जाना है भाई फंक्शन पे। तो आज हम जा रहे हैं शाम को किसी फंक्शन पे, मतलब बर्थडे पार्टी है, तो वहाँ जाना है भाई। तो अभी सीन ऐसा है कि अपने को स्कूटी निकालनी है और पार्किंग पूरी पैक है। तो एक बार देखते हैं भाई, थोड़ी जगह जुगह बना के स्कूटी निकालते हैं। तो शाम को जाना है हमको पार्टी पे, इसलिए भाई अपने को पगड़ी चाहिए भाई नया कलर। तो चलते हैं भाई एक बारी शॉप पे, देखते हैं वो कलर मिल जाता है तो बढ़िया है, तो बढ़िया मैचिंग हो जाएगी। आज हम न्यू शर्ट डालेंगे और न्यू पगड़ी डालेंगे भाई। तो शाम को आपको आउटपुट दिखाएंगे, आउटपुट क्या है बेसिकली आउटफिट दिखाएंगे। तो चलते हैं भाई पगड़ी लेने के लिए, चलो। तो भाई सीन ऐसा पगड़ी अपने को मिल गया भाई, और इसी के अंदर है हमारा नया कलर। तो घर चल के आपको दिखाएंगे शाम को भाई। तो भाई मौसम का हाल अभी कुछ ऐसा है कि आंधी तूफान धूप तीनों इकट्ठे ही आ गए हैं भाई। तो चलते हैं भाई ऊपर गेट बंद करके। तो भाई फाइनली करोड़ों साल बाद हमने नए कपड़े निकाल लिए भाई। ये जीन्स हमने काफ़ी टाइम पहले के लिए भी थी, बट अभी तक डाली नहीं थी। तो ये ब्लैक जीन्स हमारी रेडी है। ये आ गई अपनी शर्ट। तो पूरी आउटफिट आपको दिखाते हैं इन 3, 2, 1 गो। तो भाई टाइम हो गया 8:30 और अपने पहुंच गया भाई सामने बाबाज टैगोर गार्डन। तो भाई फाइनली मेहनत मशक्क़त करके पहुंच गया भाई, और काफ़ी लेट हो गया भाई। इस टाइम 8:30 हो गया, 7:30 बजे का टाइम था हमारा। तो ये मैं गाड़ी लॉक कर लूँ, गाड़ी लॉक क्यों नहीं हो रही भाई? हाँ हो गई। एक भी गेट खुला रहता है ना तो भाई लॉक नहीं होती है। तो भाई आउटफिट एक बारी आपको ऊपर चल के दिखाता हूँ पूरी क्या है। तो बाकी चलते हैं भाई, काफ़ी लेट हो गया तो आपको ऊपर चल के मिलते हैं भाई। बाकी ये वेंचर है भाई, बाबाज टैगोर गार्डन वाली रोड पे है, तो यहीं से एंट्री है, चलते हैं भाई। तो भाई सामने चल रहा है मैच और यहाँ पार्टी चल रही है भाई। यहाँ बातें कर रहे हैं और ये सब लोग खा पी के बैठे हैं। देखो सारी प्लेटें गायब कर दी हैं। ये देखो ये देखो ये देखो ये देखो, खा पी के हजम करके बैठे हुए हैं। और टाइम देख लो भाई 10:30 हो रहे हैं। अभी ये खाने का इंतज़ार कर रहे हैं भाई, और हम लोग भी भाई खाने का इंतज़ार कर रहे हैं। बहुत ज़्यादा भूख लग रही है भाई। अभी पहले केक कटेगा, फिर उसके बाद में खाना खाएंगे। तो चलते हैं भाई। तो भाई सबके सब लोग खड़े हो गए हैं केक कटिंग के लिए। देख लो भाई भीड़ लग गई है, यहाँ पे खाना लग गया भाई। मैच चल रहा है, CSK हार रही है। अभी देखते हैं भाई क्या होगा। 83 पे 2 आउट है। अभी आगे जो होगा बताएंगे। बाकी चलते हैं भाई केक कटिंग के, आगे चलते हैं भाई। कैसे कि भाई बढ़िया लग रहा है। और यहाँ केक कट चुका है भाई, केक देखने में तो बढ़िया लग रहा है भाई। मत खा के देखें कैसा है। इन मैडम का बर्थडे है, तो कमेंट में हैप्पी बर्थडे लिख देना भाई। ये भाई है अपना। तो भाई ये बाहर की कुछ लोग है, बाबाज चिकन
और यहाँ पे पार्टी चल रही थी अभी। और ये टैगोर गार्डन वाली रोड है और सामने खड़ी अपनी गाड़ी जो कि फंसी हुई है भाई, उसको निकालना थोड़ा मुश्किल हो जाएगा। तो देखते हैं भाई कैसे निकालेंगे। बाकी यहीं से अपने को यूटर्न लेके घर जाएंगे और टाइम हो गया है 11। अभी डिनर करेंगे भाई, चलो। तो भाई खाना हो गया, अब आ गया है कुल्फ़ी। और ये देखो पहली कुल्फ़ी दब रहे हैं ये लोग, एक इनके हाथ में, एक इनके हाथ में, एक ये रही। भाई कुल्फ़ी खाएंगे, सब लोग कुल्फ़ियाँ खा रहे हैं। ये मैडम जी का एक सवाल आया है, बताओ ज़रा क्या सवाल है। मुझे एक क्वेश्चन हो रहा है। मैंने अभी है ना 2 ग्लास पेप्सी पी है। हाँ, तो 2 ग्लास पेप्सी में कुल्फी खाना वैलिड है या नहीं है, मुझे बताइए। देखो बात ऐसी है, पूरी दुनिया खा रही है तो तुम भी खा सकते हो। वो सब खा रहे हैं, देखिए आप बोल रहे हो तो खा लो खा लो खा लो। मैं भी खा रहा हूँ ना, मैं भी खाऊंगा अभी। तो वही सीन अभी ऐसा है कि गाड़ी अपनी फंस गई है। और ये देख लो भाई, एक एक्सयूवी लगी हुई है, अपनी गाड़ी ये है और पीछे एक और गाड़ी लगी हुई है। तो अभी ये एक्सयूवी हटवा रहे हैं, देखते हैं भाई। अपनी गाड़ी थोड़ी आगे पीछे करके निकाल लेंगे भाई। भाई मैं बैक करके काट लूँगा, कोई नहीं, देखता मैं ट्राई करता हूँ एक बारी। देखते हैं भाई एक बारी थोड़ी आगे पीछे करके। तो पहले गाड़ी निकाल ले भाई, फिर मिलते हैं आपको। तो भाई टाइम हो रहा है 12:10 और हम लोग घर आ चुके हैं। घर तो नहीं आए, पार्किंग में आ गए, गाड़ी लगा ली है हमने। और पार्टी के चक्कर में भाई मैं आप लोगों को पूरी आउटफिट दिखाना भूल गया, तो अभी आपको पूरी आउटफिट दिखाते हैं भाई। तो लो जी, तो ये हमारी पूरी आउटफिट है, ठीक है। और आज हमने करोड़ों करोड़ों साल बाद नए जूते भी निकाल लिए हैं, जो कि हमने लिए थे वहाँ से, अहमदाबाद से लिए थे। और कैसे लग रहे हैं आप बताना। तो ये एक्चुअली काफ़ी टाइम बाद डाले हैं मैंने। और ये मैचिंग मैचिंग हो गया आज मेरी पूरी आउटफिट के साथ में। तो ये मेरा आज मैं नई पगड़ी लेके आया था, तो ये हमारा नया कलेक्शन में ऐड हो गया है। तो गाइस मुबारकें। बाकी मैं बेसिकली इसके साथ में मैचिंग करके लाया था, तो अच्छी लग रही है, कलर भी अच्छा है। मैंने एक्चुअली फ़र्स्ट टाइम ट्राई किया है, तो बढ़िया लग रहा है। अब से रेगुलर डालनी शुरू करेंगे, मतलब रेगुलर तो नहीं यार, कभी कभी जैसे कहीं जाएंगे तो डाल लेंगे। क्या हो रहा है, क्या हो रहा है। ये मैडम पीछे से फुदक रही थी आने के लिए कैमरा में, तो बोल रही मेरे को भी ले लो, मेरे को भी ले लो। तो मैंने बोला खाना खाने तक के लिए तो बुलाया था, इसमें कैमरे में आने की क्या ज़रूरत है। तो भाई शाम को अपनी स्कूटी बाहर रह गई थी, तो इसको भी अंदर कर लेते हैं भाई। और टाइम ऑलरेडी हो गया भाई 12:15, तो काफ़ी लेट हो गया। एक्चुअली ऊपर वाले पाजी आ गए थे, तो उनके साथ में बात करने लग गए थे बाइक्स के बारे में। तो देखते हैं भाई, पहले बाइक अंदर करते हैं, फिर उसके बाद में चलते हैं भाई ऊपर, तो फिर देखते हैं। तो भाई यहाँ रख दिया हमने पानी गर्म करने के लिए। और पानी गर्म क्यों रखा है, क्योंकि आज बाहर का बहुत ज़्यादा खा लिया है, तो थोड़ा सा गर्म पानी पिएंगे। क्योंकि वैसे ही मेरा थोड़ा सा ना गला ख़राब सा हो रहा है, तो सुबह से खराश वगैरह सी हो रही थी, तो इस वजह से भी थोड़ा सा ठंडा वगैरह मैंने अवॉइड ही करा है। बाकी अभी पानी थोड़ा सा गर्म कर लेंगे, पानी गर्म पी लेंगे, तो थोड़ा गले को भी राहत मिलेगी। और जो खाना हमने खाया है बाहर का, वो भी डाइजेस्ट हो जाएगा। तो पानी पीते हैं और मौज उड़ाते हैं भाई। बाकी सीन भी ऐसा है कि पाजी मिले थे नीचे, तो पाजी के साथ में संडे राइड का प्लान बन रहा है। तो अगर वो पॉसिबल होता है भाई, क्योंकि एक्चुअली अभी 1-2 बाइक्स और आनी है हमारे पास में, तो वो आएंगी, तो फिर उसके बाद में मैं आप लोगों को कंफर्म बताऊंगा कि संडे की राइड हमारी है या नहीं है। बाकी कोशिश तो करते हैं भाई, इस बारी पॉसिबल करते हैं। काफ़ी टाइम से मतलब संडे राइड हुई नहीं है हमारी। एक्चुअली लास्ट भी हम गाड़ी पे गए थे, जो कि हमारी रेस लगी थी भाई अपनी i20 पे। तो एक वो वाला व्लॉग था लास्ट, आप देख लेना, मैं आई बटन में लिंक डाल दूँगा। बाकी संडे का ही प्लान कर रहे हैं भाई। 2-3 बाइक्स हमारे पास में आ रही हैं। एक तो हार्ले खड़ी हुई है अपने पास में, वो मैंने आप लोगों को दिखाई नहीं है, तो अभी कल परसों में दिखा दूंगा, या हो सकता है कल वाले व्लॉग में दिखा दूंगा। तो देखते हैं भाई, जल्दी से प्लान करते हैं, क्योंकि काफ़ी दिन से ना भाई मेरा भी मन कर रहा है संडे राइड करने का। तो काफ़ी दिनों से बाइक भी नहीं चलाई है। तो एक्चुअली जो हमारी GS से थी 1250, वो कहीं और चली गई थी, तो वो हमने यहाँ से हटा दी है। तो अभी हार्ले खड़ी है हमारे पास में। तो देखते हैं भाई, जल्दी से फटाफट से राइडिंग का प्लान करते हैं, तो जाएंगे भाई और मौज उड़ाएंगे। और मेरा ऐसा मन हो रहा है भाई कि मैं ना एक GoPro ले लेता हूँ भाई। तो मैं सोच रहा हूँ कि उनसे एक बारी ले लेते हैं थोड़ा सा, मतलब मैंने उनको नहीं दिया, उन्हीं का ही है बेसिकली। तो मैं सोच रहा हूँ उनसे थोड़े टाइम के लिए ले लेता हूँ। तो देखते हैं भाई, थोड़ा सा मोटो व्लॉग वगैरह करके देखते हैं कैसा एक्सपीरियंस रहता है।
तो अगर अच्छा रिस्पॉन्स आएगा तो भाई मोटो व्लॉगिंग भी स्टार्ट कर देंगे। बेसिकली मैं तो करता नहीं हूँ, लाइफस्टाइल व्लॉगिंग ये है हमारी। तो अगर अच्छा लगा रिस्पॉन्स तो दोबारा से अपने संडे राइड शुरू करेंगे और व्लॉग पे व्लॉग आएंगे भाई, अपने मोटो व्लॉग। चलते भाई, जैसा भी होगा आप लोगों को बताएंगे।